अस्सलाम वालेकुम। जी, तो आज के इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि जितने भी कनाल पटवारी के सर्कल्स हैं, जिनके अभी टाइपिंग टेस्ट नहीं हुए, वो क्यों नहीं हो रहे और वो कब होंगे। जी, तो आज की इस वीडियो का जैसे कि आप टाइटल भी दे चुके हैं, थंबनेल भी देख चुके हैं कि हम उन सर्कल्स की बात करेंगे जिनका अभी तक टाइपिंग टेस्ट नहीं हुआ और अभी तक तकरीबन जो डेट्स जिनकी अनाउंस हो चुकी है, वो तकरीबन 7 से 8 सर्कल्स ऐसे हैं जिनकी टाइपिंग टेस्ट हो जाएगी 7 जुलाई तक। तो बाकी जो ऐसे सर्कल हैं, जो काफ़ी सारे सर्कल अभी बच गए हैं, तो उनके अभी तक टाइपिंग टेस्ट की डेट्स क्यों नहीं आ रही, पीपीएससी क्यों अनाउंस नहीं कर रहा और वो कब अनाउंस होंगी और डिले होने की वजह क्या है, वो भी हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, और अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ है तो आप प्लीज़ हिट द लाइक बटन ऑफ आवर वीडियो। तो चलते हैं पीपीएससी की वेबसाइट के ऊपर। जी, तो जैसे कि आपको पता है, पीपीएससी की वेबसाइट के ऊपर अगर हमने चेक करना है कि हमारा जो टाइपिंग टेस्ट कब होंगे या आने वाले एग्ज़ाम्स कब हैं, तो हम यहाँ पर जाते होते हैं ये 3 लाइन्स पे क्लिक करके और यहाँ पर स्केड्यूल पे आते होते हैं और स्केड्यूल में पहले ही एग्ज़ाम्स पर क्लिक करेंगे। और जैसे कि आपको पता है कि अभी तक 3 कैनाल सर्कल्स ऐसे हैं जिनका अभी टाइपिंग टेस्ट रहता है। जैसे कि अभी हो रहे हैं कैनाल पटवारी, सुखरवा कैनाल सर्कल, साहिवाल टाइपिंग टेस्ट हो रहे हैं। इनके 1 से लेकर 3 जुलाई तक चलने हैं। फिर 3 से 4 जुलाई तक आ जाएँगे हमारे पास हवेली कैनाल सर्कल मुल्तान का। फिर हमारे पास 8 से 11 तक आ जाएगा जो हमारे पास कैनाल पटवारी बख्तर कैनाल सर्कल जो है उसका। तो अभी तक ये वाले जो है ना अज़ला इनके तो हो जाएँगे तकरीबन 11 जुलाई तक। अब बाकी जिनके नहीं हो रहे वो क्यों नहीं हो रहे? अब देखें, यहाँ पर 2 इत्तलात है हमारे पास। नंबर 1 पे ये है कि पीपीएससी के इस महीने के टेस्ट वो जो होंगे ना, वो क्यों डिले हो रहे हैं, वो क्यों कम हो रहे हैं, क्योंकि एफपीएससी के टेस्ट होने हैं। अब क्योंकि सेम, अब देखें ना, अगर टेस्ट होना है तो टेस्ट सेंटर भी चाहिए। अब टेस्ट सेंटर चाहिए तो वो टेस्ट सेंटर में एक टाइम पर टेस्ट होते कब हैं? मोस्टली वो होते हैं संडे को। क्योंकि जितने बच्चे, कोई अगर ग्रेजुएशन कर रहा है, कोई जॉब होल्डर है या फिर कोई और इशू है, तो मोस्ट ऑफ द केसेस जो टेस्ट होते हैं वो संडे को होते हैं। अब संडे हफ्ते में 4 आते हैं। अगर एक मतलब महीने में अगर एफपीएससी के टेस्ट भी होने हैं और पीपीएससी के भी होने हैं, तो वेन्यू सेम है, टेस्ट सेंटर अगर सेम है, तो लाहौर के अंदर अगर आप गिने चुने देखेंगे तो बड़े जो सेंटर हैं वो 5 से 7 हैं। बाकी अगर कॉलेज को मिलाएं तो एफपीएससी के जितनी सीट्स होती हैं वहाँ पर भी बेतहाशा कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया होता है। ऐसा नहीं है कि वहाँ पर जो कैंडिडेट्स उन्होंने अप्लाई नहीं किया होता, वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा कैंडिडेट्स आए होते हैं टेस्ट देने के लिए। तो वहाँ पर अगर टेस्ट वेन्यू सेम है, टेस्ट सेंटर सेम है, तो फिर इसीलिए सुनने में ये आ रहा है कि अभी तक एफपीएससी के टेस्ट होने हैं, इस वजह से डिले हो रहा है कैनाल पटवारी के टाइपिंग टेस्ट का और बाकी पीपीएससी के भी कैनाल जो जितने भी टेस्ट हैं उनमें कि इस महीने में हो सकता है कि बाकी जो एफपीएससी के टेस्ट हैं वो हों, और उस वजह से जो हमारे पास है पीपीएससी के जो कैनाल पटवारी के टाइपिंग टेस्ट हैं वो डिले हो सकते हैं। लेकिन दूसरी रीज़न ये भी है, अब देखें, जब तक हमारे पास अभी लास्ट जो कैनाल पटवारी का जो टाइपिंग टेस्ट है वो है 11 जुलाई को। अब 11 जुलाई तक हम वेट करते हैं। 11 जुलाई से पहले हो सकता है कोई डेट्स आना शुरू हो जाएँ। हो सकता है अभी अगर नेक्स्ट मंथ में भी टाइपिंग टेस्ट होने हैं तो उसकी डेट्स आ जाएँ, या अगर डेट आती है कम से कम 15-20 दिन पहले, तो अगर 15-20 दिन बाद भी टाइपिंग टेस्ट होने हैं तो उनकी डेट्स तो आ जानी चाहिए। या फिर 11 जुलाई तक अगर आएगी टाइपिंग टेस्ट की डेट, तो मतलब इसका कि वो यकम जुलाई के बाद अगस्त में चले जाएगा या अगस्त के शुरू में चला जाएगा या जुलाई के लास्ट में चला जाएगा। तो अभी हमारे पास जो इत्तलात के मुताबिक, अभी मेरा ओपिनियन इसमें ये है कि हम वेट करते हैं तकरीबन 11 जुलाई तक। अब 11 जुलाई जैसे ही आएगा उससे पहले हो सकता है टाइपिंग टेस्ट की डेट्स अनाउंस कर दी जाएँ। अगर 11 जुलाई तक भी अनाउंस नहीं कर, इसका मतलब है कि फिर वो टाइपिंग टेस्ट हमारे अगस्त में चले जाएँगे। जी, तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप चैनल पर आते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में बताइएगा कि आपकी क्या राय है इस बारे में। दुआ में याद रखिएगा। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफ़िज़।